Hello everyone and welcome back to part 2 of the lecture of the League of Nations. In the previous lecture, part 1, we studied and discussed about the background, the introduction, the establishment of the League. We discussed the aims, we studied the aims of the League and its organizational structure and the League's achievement. If you have missed the previous lecture, you can visit my YouTube channel and watch the part 1 of the League of Nations. Anyhow, in this lecture, we'll be studying about the problems and failures of the League and the events that were a serious blow to the League's prestige. And we'll be looking into the actions which were taken by the League in order to prevent the actions of the aggressive nations and how far were the decisions of the League effective. So let's begin. Failures of the League in the 1920s and 30s. So we'll study about and we'll know about the failures of the League of Nations, that how the League failed to preserve peace among the major powers. Despite its success in settling disputes between the small nations, the League had failed to preserve peace among the major powers. It was unable to stop the serious acts of aggression which took place in the interwar period. The period between the World War I and World War II is known as the interwar period, and this failure contributed to the outbreak of the Second World War. The world economic crisis, which began in 1929, that contributed to the League's decline, and it brought unemployment and fear. That was the falling living standards to most countries and caused extreme right-wing governments to come to power in Japan, Germany, and together with Italy. Japan mein Hirohito aaye the, Germany mein there was Adolf Hitler, and in Italy there was Benito Mussolini. The rise of right-wing governments, these were the extreme fascist rulers which aimed conquer the world, because they were the people who glorified war, and they were like that force and power is everything for them. So they refused to keep the rules, and you know, they pursued a series of actions which revealed the League's weakness, because it was just because of them that the League that these actions and incidents which took place during the interwar period was basically a serious blow to the League's prestige. क्योंकि जो ग्रेट डिप्रेशन था, इकोनॉमिक क्राइसिस थे 1929, दैट contributed to the League's decline. And then the rise, I told you, the rise of extreme government, this is one of the biggest reason and cause behind the League's failure. Kyunki wo bilkul in League ki baat nahi mante the na, the decisions which were taken by the League against these aggressive nations were outrightly rejected by these aggressive nations. So problems and failures of the League, these were the events which led to the League's weaknesses, because League was unable to impose an effective decision, impose an effective sanctions. So the first is the Corfu incident, which was in 1923, and then the invasion of Manchuria in 1931, then the World Disarmament Conference in 1932 to 33, and then the Italy attacks Abyssinia in 1935 to 36. So we'll be looking into this incident and we'll study about that, what actually happened and what actions were taken by the aggressive nations towards the smaller and weaker nations, okay, and how far League was unable to prevent these actions from the strong countries. So the Corfu incident. This Corfu incident in 1923, it involved this incident was between Italy and Greece. So Italy refused to accept the authority of the League. I told you before, Italy Mejotana, there was this fascist ruler Benito Mussolini, and he refused to accept the authority of the League, because Mussolini jo the na, he overreacted to the news of the murder of Italian soldier, and he used his force to demand compensation from the Greek government. But when this was not immediately forthcoming, he shelled, and then he captured the Greek island of Corfu. Greece
Then they protested to the League of Nations, but the League seemed unable and unwilling to respond. Italy was one of the four permanent members of the council. हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था कि which countries were the permanent members of the League. So Italy was one of them. So the League basically took actions very carefully because Italy was one of the permanent members, so it trod carefully. The Corfu incident was basically seen as a serious failure of the League in 1920s, and this was the first incident. I tell you that it showed that the powerful nations could still bully a less powerful nation or a weaker neighbor. This dispute was finally then settled through the mediation of Britain and France. Mediation हम पढ़ते हैं international law में, तो peaceful settlements of dispute में ये एक तरीका है. This measure mediation, जिसमें दो outside जो parties होती हैं वो इन कॉन्फ्लिक्टेड स्टेट्स का बीच में यू नो पीस एग्रीमेंट साइन करवाती हैं. सो मीडिएशन वाज डन थ्रू ब्रिटेन एंड फ्रांस. ब्रिटेन और फ्रांस भी दे वर द परमानेंट मेंबर्स. देन इन्वेजन ऑफ मंचूरिया. अब जो ये है ना जापान, ये था जापान और चाइना के बीच में. जापान इग्नोर्ड द लीग व्हेन इट सीज्ड मंचूरिया इन 1931 एंड देन व्हेन इट एडेड इन्वेडेड चाइना इन 1937. सो दिस मंचूरिया रीजन वाज अ चाइनीज टेरिटरी, ठीक है. इन देन इन 1931 चाइना अपील टू द लीग ऑफ नेशंस व्हिच कंडेम जापान एंड ऑर्डर्ड इट्स ट्रूप्स टू बी विथड्रॉन फ्रॉम चाइनीज टेरिटरी. बट जो काम जर्मनी ने किया था, जो काम इटली ने किया था, वो काम जापान ने भी किया. दैट इट रिफ्यूज्ड. तो लीग को क्या करना पड़ा कि इट अपॉइंटेड अ कमीशन अंडर लॉर्ड लाइटन एंड देन इट डिसाइडेड इन 1932 दैट देयर वर फॉल्ट्स ऑन बोथ साइड्स, लाइक चाइना का भी फॉल्ट था और जापान का भी फॉल्ट था. And then it suggested that Manchuria should be governed by the League. बस ये League की territory है, जो Manchurian है ना, Chinese territory, ये अब League governed करेगी, ठीक है. तो Japan rejected this and then it withdrew from the League in 1933. Japan ने अपनी membership ही ख़त्म कर दी थी और उसने League से अपने आप को बाहर कर दिया था. However, if we analyze this, so हम कह सकते हैं कि मतलब League के, you know, the League had some points to its credits over Manchuria, क्योंकि जापान का जो एग्रेशन था ना, दैट वॉज काइंड ऑफ फेयरली असेस्ड एंड देन इट मेड पब्लिक टू द होल वर्ल्ड दैट जापान जो था ना, इट वॉज काइंड ऑफ मेड आइसोलेटेड. ये इसको जब इसने लीग से विड्रू कर लिया ना, तो इट वॉज काइंड ऑफ आइसोलेटेड, बट देन लेटर इट फाउंड न्यू फ्रेंड्स इन द फासिस्ट डिक्टेटर्स, ये जो थे ना जर्मनी एंड इटली, ठीक है. उसमें भी फासिस्ट डिक्टेटरशिप्स थे. बट अगर हम देखें तो दिस वाज आल्सो अ सीरियस फर्स्ट ब्लो, यू नो दिस एपिसोड वाज द फर्स्ट ब्लो टू द प्रेस्टीज ऑफ द लीग, बिकॉज इट शोड दैट द लीग वाज पावरलेस व्हेन इट वाज फेसिंग अ डिटरमिंड एग्रेसर स्ट्रांग नेशन. द लीग डिड नॉट डिस्कस इवन द ऑप्शन ऑफ इम्पोजिंग इकोनॉमिक सैंक्शंस अगेंस्ट जापान, क्योंकि ये एक पॉइंट भी था कि अगर जो कंट्री भी दूसरे कंट्री पे अटैक करेगा या इलीगली उसकी टेरिटरी को इन्वेट करेगा, तो उसके ऊपर काइंड ऑफ मिलिट्री इकोनॉमिक सैंक्शंस लगा दिए जाएंगे. बट द लीग डिड नॉट इवन बॉदर टू डिस्कस द ऑप्शन ऑफ इम्पोजिंग इकोनॉमिक सैक्शंस अगेंस्ट जापान. एंड देन दिस रेज्ड अ लेजिटिमेट क्वेश्चन ऑन द रियल वर्किंग ऑफ द लीग, क्योंकि अगर लीग is not fair in imposing its decision upon the strong nations, तो फिर weak nations बेचारे कहाँ जाएंगे. And this was also a reason that the weaker states then lost faith in the league. So then it was the World Disarmament Conference, and it was in 1932 to 1933, and then it this conference was held under the aegis of the League, under the umbrella of the League, and this conference was convened to discuss means of the World Disarmament. क्योंकि जापान और हमने तो मंचूरिया का इंसिडेंट देख लिया था, हमने द कॉर्फू इंसिडेंट देख लिया था, which was between Italy and Greek.
और जो मंचूरिया था दैट वाज बिटवीन जापान एंड चाइना. तो इसके बाद द लीग सीरियसली थॉट दैट द वर्ल्ड शुड दिस वर्ल्ड शुड बी नाउ डिसआर्म. सो अ वर्ल्ड डिसआर्मेमेंट कॉन्फ्रेंस वाज हेल्ड जिसमें कहा था दैट द आर्मेमेंट दैट द मिलिट्री साइज एंड द आर्मेमेंट साइज शुड बी रिड्यूस्ड एंड लिमिटेड. क्योंकि जितना ज़्यादा डिसआर्म होगा ना तो उतना ज़्यादा पीस प्रवेल करेगा. देर विल बी नो एक्शंस ऑफ एग्रेशंस एंड यू नो कॉन्फ्लिक्ट्स एंड वॉर्स. सो द कॉन्फ्रेंस वॉज अ बिग फेलियर बिकॉज द बिग फोर पावर्स रिमेन्ड रिजिड इन देयर अप्रोच एंड नो मेजर डिसीजन वॉज टेकन. क्योंकि जर्मनी वॉज कंटिन्यूसली आस्किंग फॉर इक्वालिटी ऑफ आर्मामेंट्स विद फ्रांस. बट फ्रांस आर्ग्यूड दैट अ मिलिट्री वीक जर्मनी इज ओनली अ वे फॉर पीसफुल यूरोप. क्योंकि इस 1932 से 33 तक जर्मनी इतना पावरफुल हो गया था. इट वाज जस्ट बिकॉज ऑफ दैट यू नो डिटरमिंड डिक्टेटर जो था जर्मनी का एडॉल्फ हिटलर. तो जर्मनी बिकॉज थ्रू ट्रीटी ऑफ वर्सेलीस वी हैव डिस्कस्ड इन द प्रीवियस लेक्चर दैट मेड वेरी हार्श डिमांड्स ऑन जर्मनी एंड इट रियली यू नो इंट्रोड्यूस्ड पॉलिसीज दैट जर्मनी शुड बी डीमिलिटराइज्ड एंड शुड बी डिसआर्म्ड. ठीक है, लेकिन जर्मनी ने क्या कहा? हिटलर ने तो डिमांड की इक्वालिटी ऑफ आर्मामेंट्स. तो एंड देन इफ वी लुक इनटू द ब्रिटेन एंड फ्रांस ओपिनियन, सो ब्रिटेन एंड यूएस गवर्नमेंट्स वर यू नो दे वर अनप्रिपेयर्ड टू ऑफर एडिशनल सिक्योरिटी टू कमिटमेंट्स दैट फ्रांस रिक्वेस्टेड इन एक्सचेंज ऑफ लिमिटेशंस ऑफ फ्रेंच आर्मामेंट्स. एंड देन इन द एंड हिटलर वॉज unable to use the failure, you know, Hitler was able to use the failure to reach any agreement as an excuse to withdraw, you know, बस हिटलर को एक रीजन चाहिए था कि वो जो है ना इस लीग से विड्रू करे और सडनली अपनी जो है ना उसको मिलिटराइज करना शुरू कर दे अपने स्टेट को. और बस उसको ये मौका चाहिए था कि वर्ल्ड डिसआर्ममेंट कॉन्फ्रेंस जो है वो फेलियर पे हो जाए और देन लेटर फ्रॉम द लीग इट विड्रू एंड देयर ऑन दैट वॉज द टाइम when Hitler began the campaign of rapid militarization. So this is all you can read from the slide. And the Geneva, this was the conference, the Geneva Disarmament Conference. So ye ek region tha which is known as the Rhineland and it became a demilitarized zone. Pehle through Treaty of Versailles jo tha na इसको डीमिलिटराइज किया था. ठीक है, लेकिन अब जो है ना हिटलर ने क्या किया कि दिस रेनलैंड वाज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज इट वाज अ बॉर्डर एरिया बिटवीन जर्मनी फ्रांस एंड द जर्मन बॉर्डर वाज कनेक्टेड विद फ्रांस लग्जमबर्ग जर्मनी एंड नीदरलैंड्स. तो पता है इसको जो है ना हिटलर स्टार्टेड मिलिटराइजेशन ऑफ द जर्मन स्टेट. तो ये था दैट डिसआर्ममेंट कॉन्फ्रेंस वॉज अ फेलियर. Then Italy attacks Abyssinia. तो ये था कि द इटालियन इन्वेजन ऑफ यूटोपिया इन 1935 वाज अ फाइनल ब्लो टू द लीग. दिस वाज द लास्ट इंसिडेंट ऑफ द इवेंट्स विच लेड टू द वीकनेसेस ऑफ द लीग एंड फेलियर्स ऑफ द लीग. द लीग कंडेम्ड इटली एंड इंट्रोड्यूस्ड इकोनॉमिक सैंक्शंस अगेंस्ट इट. एनी हाउ दिस टाइम द लीग वाज एबल टू इम्पोज इकोनॉमिक सैंक्शंस अगेंस्ट इटली. हाउएवर दीज सैंक्शंस वर inadequate and despite them it is Italy did not even suffer much because वो इतना strong था. In fact Italy was able to complete the conquest of Abyssinia within a few months. So these sanctions were been mild and Mussolini became angry and nonetheless it began to improve relation with the Germany. तो मुसोलिनी ने क्या किया कि उसने अपने रिलेशंस अच्छे किए एडॉल्फ हिटलर के साथ एंड बिकॉज जर्मनी बिकेम सो पावरफुल एंड हिटलर वाज सच अ स्ट्रॉन्ग फासिस्ट एंड हिज डिमांड्स वर सो पावरफुल. सो दिस वाज ऑल दैट व्हाट मुसोलिनी कुड फोरसी उसे. एंड देन हिटलर ने भी तो रैपिड मिलिटराइजेशन स्टार्ट की थी ना. सो ये जो था ना ये मुसोलिनी ने एडमायर किया था अबाउट हिटलर. So
अगर हम इसके बारे में देखें ना, इफ वी असेस दिस, तो यू नो द व्हाट द लीग डिड और डिड नॉट डू, तो द इनएबिलिटी ऑफ द लीग टू प्रोटेक्ट सॉवरेनिटी ऑफ यूथोपिया एंड देन इट इरोडेड द फेथ ऑफ द स्मॉलर कंट्रीज एज वेल. आई टोल्ड यू बिफोर के स्मॉलर नेशंस जो थे ना, इट दे लॉस्ट फेथ इन द लीग, क्योंकि वो बिल्कुल उनके लिए काम नहीं कर रही थी, बिकॉज लीग वॉज अनएबल टू एक्ट अगेंस्ट पावरफुल नेशन. ठीक है, इट ऑल्सो शोड दैट वेन डीलिंग विद अ पावरफुल एग्रेसिव नेशन, द लीग कुड नॉट प्रैक्टिकली डू एनी थिंग एक्सेप्ट कंडेम एंड द एग्रेसर. एंड देन दीज डिवेलपमेंट्स इनकरेज्ड हिटलर टू टेक एग्रेसिव स्टेप्स. फॉर इंस्टेंस ही इंट्रोड्यूस कॉन्स्क्रिप्शन. ये एक चीज थी दैट मेंट दैट कंपल्सरी एनलिस्टमेंट इन द आर्मी इन 1935, एंड 1 ईयर लेटर इट डायरेक्टेड दैट द जर्मन ट्रूप्स इन टू डीमिलिटराइजेशन जोन ऑफ द 1936. हिटलर ने फिर अपने इन लोग आर्मी वालों को कहा था कि जस्ट गेट इट टू द जोन ऑफ रेनलैंड, और जो ये डीमिलिटराइज है ना, इसको मिलिटराइज करो. ठीक है, सो बोथ ऑफ दीज स्टेप्स वर फॉर्मल रिजेक्शन ऑफ ट्रीटी ऑफ वर्सेलीज, क्योंकि ट्रीटी ऑफ वर्सेलीज कंप्लीटली वायलेट की जा चुकी थी, विच शुड हैव प्रॉम्प्टेड यू नो स्ट्रिक्ट एक्शंस फ्रॉम द लीग. फर्दर मोर दीज ऑफेंसेज वर नॉट रेज्ड एट द लीग्स काउंसिल. और ये जो लीग था, इट ओनली कंडेम्ड इटली एंड इंट्रोड्यूस्ड इकोनॉमिक सैंक्शंस. सो इफ यू सी, तो दीज डिसीजंस एंड इकोनॉमिक सैंक्शंस वर द हाफ हार्टेड सैंक्शंस. ठीक है, क्योंकि इटली ने भी अपना कॉन्क्वेस्ट ऑफ अबिसिनिया कंप्लीट किया था, यू नो, विदाउट टू मच इनकन्वीनियंस इन 1936. और यू नो, एक इसमें बहुत बड़ा पॉइंट है कि इटली की जो विक्ट्री थी ना, दैट वाज रिकॉग्नाइज्ड बाय द लीग व्हेन द सैंक्शंस वर अबैंडन्ड. तो लीग की जो विक्ट्री थी ना, दैट वाज रिकॉग्नाइज्ड बाय द लीग. सो टू इफ वी कंक्लूड, अगर हम ये सारा इसका जो है ना इवेल्युएट करें, तो ब्रिटेन एंड फ्रांस आर द कंट्रीज दैट मस्ट शेयर द ब्लेम फॉर द लीग्स फेलियर, बिकॉज इन रियलिटी नीदर ब्रिटेन नॉर फ्रांस वर प्रिपेयर्ड फॉर अ पॉसिबल वॉर विद इटली. और इन्होंने बस इटली और जर्मनी को छोड़ा हुआ था कि वो बस छोटे छोटे स्टेट्स टेरिटरीज को जो है ना इन्वेट करें, और बस अपनी वो उसको समझ लें अपनी टेरिटरी. बोथ वर एंशियसली वॉचिंग द डिवेलपमेंट्स इन जर्मनी वेयर हिटलर वॉज री आर्मिंग रैपिडली, बिकॉज देयर मोटिव्स वर टू डिजायर नॉट टू एंटागनाइज मोसोलिनी टू मच, सो एज टू कीप हिम पॉसिबली अलाय अगेंस्ट द रियल डेंजर. एंड फॉर ब्रिटेन एंड फ्रांस द रियल डेंजर वॉज जर्मनी, द राइजिंग ऑफ हिटलर. सो इफ ब्रिटिश एंड फ्रेंच हैड होप्ड दैट देयर हैंडलिंग ऑफ अबिसिनिया क्राइसिस वुड हेल्प स्ट्रेटन देयर पोजिशन अगेंस्ट हिटलर, सो दैट वेरी यू नो प्रूव्ड वेरी रॉन्ग, एंड द रिजल्ट्स वर डिजास्ट्रस. ब्रिटेन एंड फ्रांस हैड स्टिल सक्सीडेड इन अनॉइंग इटली इनफ, क्योंकि दिस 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 वॉज ऑल्सो ग्रेट फेलियर ऑफ द ग्रेट पावर्स एंड देयर प्रॉमिस टू गारंटी कलेक्टिव सिक्योरिटी टू द स्मॉल स्टेट्स. क्योंकि लीग बनी ही इसलिए थी दैट इट वुड प्रोटेक्ट द सॉवरेनिटी एंड यू नो टेरिटोरियल इंडिपेंडेंस एंड पोलिटिकल इंडिपेंडेंस ऑफ स्मॉलर स्टेट्स. सो यू नो द लीग फेल्ड इन अचीविंग दीज पॉलिसीज एंड एम्स. सो Further signs of problems and failures, so collective security had been shown as an empty promise, क्योंकि वो तो अचीव ही नहीं हुआ था ना. The League of Nations had failed in the end. इटली जापान जर्मनी थे, they were alike in that leaders, because all three nations glorified war. ये तो सर सही था ना, क्योंकि फासिस्ट रूलर्स थे वो, डिक्टेटर्स थे ना, तो वो आए ही इसलिए थे कि ये यू नो इन्वेजन स्टार्ट करेंगे. दे सॉ देमसेल्व्स एज अ मेंबर ऑफ सुपर रेस, एंड जो सुपीरियर रेस के लोग होते हैं उन्होंने का मतलब वो अपने आप को सुपीरियर रेस के लोग समझते थे. एंड देन दे थॉट दैट दे हैड द राइट टू कॉन्कर एंड रूल ओवर द अदर इन्फीरियर नेशंस एंड रेसेस. दे बिलीव्ड इन टोटलिटेरियन टाइप ऑफ गवर्नमेंट्स, एंड दे सॉ टोटलिटेरियन एज द बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, बिकॉज वेन हिटलर वायलेटेड ट्रीटी ऑफ वर्सेलीज बाई री आर्मिंग जर्मनी एंड री मिलिटराइजिंग द रेन
Rhineland, the leak could not stop him. And as a result, Germany went on annexing Austria, then Sudetenland in 1938. It invaded Czechoslovakia and Poland in 1939. The League also failed to stop Italy, Germany, USSR from intervening in the Spanish Civil War, which was in 1936-39. And then it also failed to stop USSR from invading Poland and the Baltic states and Finland in 1939. And similarly, in 1938, the League had become so weak and ineffective that members nation did not even ask it to intervene in the territorial expansion of the aggressive nations. So these were the reasons and causes behind the League's weaknesses and ineffectiveness, because it was unable to stop, and collective security was only considered as a false promise because that was not achieved in the end. In the end of the day, the League had finally failed. So this marks the end of this lecture. So this was part 2. And part 3 will deal with the evaluation, analysis and assessments on the role of League of Nations. If you wish to study more and know more about this topic, stay connected until I upload the last part 3 of this series. This was all from me till now. We'll meet you in the next lecture. Bye.